तो हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है लवर बाय मिथुन 550 में। तो मैं आपको आज दिखाने वाला हूँ कि मैं मेरे घर में जो वूफर जो है तो उसका स्पीकर मेरे ख़राब हो चुका है। तो मैं दुकान जाऊँगा तो ये जो है ख़राब हो गया, तो ये मैं बनाना जाऊँगा। तो मैं आप सभी को दिखाऊँगा कैसे बनाऊँगा, नहीं बनाऊँगा, क्या ख़राब हुआ नहीं हुआ है। तो मैं पूरा वीडियो में बने रहें, मैं आपको फुल वीडियो दिखाऊँगा कि किस तरह के मेरे क्या हुआ है। तो मेरे वीडियो में बने रहें, और अगर आप नए नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। चलिए मैं आपको दुकान ले चलता हूँ। तो हेलो दोस्तों, मैं आ चुका दुकान पे। तो मेरे भाई का इसका दुकान में आ गया हूँ रिपेयरिंग के लिए। तो ये जो बॉक्स जो बताया मैं कि ख़राब हो गया है, तो देखते हैं कि क्या ख़राब हुआ। मैं आपको पूरा फुल दिखाने की कोशिश करूँगा कि क्या ख़राब हुआ है। चलिए मेरे वीडियो बने रहें। तो हेलो दोस्तों, देख सकते हैं ये तार जो है कट गया है। तो ये तार को मैं सोल्डर करूँगा, तो देख सकते हैं। तो हेलो दोस्त, मैं जो जो तार जो छूटा हुआ था तो मैं उसको सोल्डर कर दिया हूँ। तो देख सकते हैं मैं पूरा दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये जो तार जो ब्लैक कलर का है ये मेरा छूट गया था, तो मैं सोल्डर कर दिया हूँ। चलिए इसको मैं फिटिंग करता हूँ, तब तक ये मेरे वीडियो को बने रहें। तो फाइनली दोस्तों मैं चारों नट में टाइट कर दिया हूँ। तो देख सकते हैं चारों नट लगा दिया, तो मेरा फाइनली मेरा जो बॉक्स है मेरा बन चुका है। तो ऐसा ही मेरा वीडियो हर समय आता ही रहेगा। तो मेरे एक भाई का जो चैनल है तो इसका नाम है राज एफसी ब्लॉग चैनल जो है। तो इसके दुकान में आया हूँ रिपेयरिंग करने के लिए। रिपेयरिंग मेरा हो चुका है, तो ऐसे ही मेरा वीडियो आता ही रहेगा। तो अगर आप चैनल में नए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। चलिए बाय बाय, तब तक के लिए बाय बाय।